अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि जी आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। इस बाबरकत महीने में आपकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे। आज मैं आपके साथ छोटा सा व्लॉग शेयर कर रही हूँ। हम लोग जा रहे हैं बीच साइड पे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम छोटा सा व्लॉग बनाएं, साथ साथ बातचीत करते रहें और साथ साथ मैं आपको कुवैत की गलियाँ थोड़ी सी घुमा दूँ। हम लोग जा रहे हैं बीच साइड पे। ये हमारे घर से तकरीबन 10 मिनट के फासले पे है। जिस बीच पे हम लोग जा रहे हैं उस बीच का नाम फ़हील बीच है। तो मैंने कहा वहाँ तक का सफ़र हम लोग साथ करते हैं, साथ साथ बातें करते हैं और साथ साथ आपको गलियाँ भी दिखाती हूँ, सड़कें भी दिखाती हूँ। अभी तो कितनी देखिए सुनसान हुई हुई है, क्योंकि लॉकडाउन ओपन हुए तकरीबन 5 बजे ही खोल देते हैं। शाम 5 बजे तक का टाइम है। उसके बाद आप जो है बाय वॉक 10 बजे तक अपने एरिया में ही घूम सकते हैं। तो अभी तो रोज़े के बाद देखें, अभी तो 5:30 बजे का टाइम है और जो ड्यूटीज़ पे जाने वाले हैं वो तो जा रहे हैं, लेकिन बाकी आपको कोई नज़र नहीं आएगा। ट्रैफिक इतनी ज़्यादा नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बीच पे हम लोग पहुंच गए हैं और यहाँ पर देखें ये जो गीली गीली मिट्टी और ठंडी ठंडी मिट्टी थी, बहुत मज़ा और बहुत सुकून आया यहाँ पर जब मैंने पैर रखा। और पानी जो है वो थोड़ा सा पीछे चला गया, यानी उतर गया हुआ, लेकिन ये है कि लहरें जो आ रही थी ना यहाँ तक, बहुत ही मज़े का, बहुत ही अच्छा और ठंडा ठंडा फील हो रहा था। तकरीबन 5:30 पौने 6 बजे का टाइम था ये और काफ़ी ज़्यादा लोग तो नहीं थे। कुछ लोग थे जो नहा रहे थे, या कुछ जो है वो सहरी के बाद से यहाँ पे बैठे हुए थे और वो कुछ वापस जा रहे थे। पुरसुकून माहौल और ठंडी ठंडी हवा थी जो दिल को बहुत अच्छी लग रही थी और सुकून महसूस हो रहा था।
तकरीबन 1 घंटे स्विम करने के बाद सफ़र शुरू होता है घर के लिए। और ये है जी हमारा वापसी का सफ़र, वापस अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं। और यहाँ फुटबॉल का कोर्ट भी बना हुआ है, वॉलीबॉल का भी है छोटा सा, और यहाँ पे देखिए बास्केटबॉल बच्चे एंजॉय कर रहे हैं, जो जिनमें मुसलमान भी हैं, नॉन मुस्लिम्स भी हैं। तो वो सहरी अफ्तारी के बाद थोड़ा सा यहाँ पे जो है खेलने के लिए आते, जिनके घर ज़रा करीब है वो रोड क्रॉस करते हैं और यहाँ पर आ जाते हैं कोर्ट में। और देखिए कुछ फैमिली आ रही हैं, कुछ वापस जा रही हैं, जैसे कि मैं वापस जा रही हूँ। और उम्मीद है कि जी आज का ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अच्छे अच्छे, और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।